इंडिया के कई स्टेट्स में अब कॉफ सिरप पर बैन लगा दिया गया है क्योंकि कुछ बच्चों की मौत मिलावटी और हार्मफुल सिरप से हो गई थी। सबसे पहले मध्य प्रदेश और राजस्थान ने ये कदम उठाया और अब उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, पंजाब, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ जैसे स्टेट्स भी इस बैन को फॉलो कर रहे हैं। खास तौर पर पोल्ड्रिफ और नेस्ट्रोडीएस जैसे पॉपुलर कॉफ सिरप्स पर भी रोक लगाई गई है। छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने तो 2 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए स्ट्रिक्ट रूल्स बना दिए हैं कि अब उनके लिए कॉफ सिरप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कहीं नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं पनिशमेंट्स की। अगर कोई बैंड या मिलावटी सिरप बेचता है और किसी की मौत हो जाती है तो ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के सेक्शन 27A के तहत उसे 10 साल से लेकर लाइफ इम्प्रिजमेंट तक की सजा हो सकती है और अगर मिलावटी दवाई बेचने का केस पकड़ा गया तो 1 साल तक की जेल हो सकती है। आपकी क्या राय है इस पर हमें कमेंट्स में बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।